Hello kids, namaste, welcome to new era, global online school teaching. I am your charming miss, welcoming you back to your EVS classes. How are you all? I hope you all are safe at your places. I hope this 4 days no subject classes of EVS doesn't break the chain of learning. Okay, we'll revise the things we have done in previous week, Wednesday. We will revise the things which we have done. First, we have learned rocks. Rocks are large pieces used to make up the surface of earth. And rocks are made of one or more minerals. Minerals are natural substance, solid in form, and they are naturally present in rocks. Rocks are in different colors, shape, sizes, and texture. We learned two types of rocks, hard rocks and soft rocks. Which are hard rocks? Granite, marble, and sandstone. Yes, granite is very hard rock. Hard rocks are usually polished, yani rubbed so much to make it shining. Okay, granite is the hardest rock. Now, what are its uses? It's used to make statues, buildings, kitchen countertops, and floor tiles. They come in many colors, so they are used to make statues. The other one, marble. Yes, marble is used to make statues, buildings, kitchen tabletops, and flooring. And marble is used to make the famous monuments. Which are they? Yes, Taj Mahal and Taj Mahal in Agra. Yes, and Victoria Memorial in Kolkata. They are made of white marble. Now, sandstone is also a hard rock. Not as granite and marble. मतलब granite और marble जितना hard नहीं है, पर वो hard rock है. It is used to make ornamental fountains. And Red Fort in Delhi is made of sandstone. Yes. Then we studied soft rocks. यानि soft rocks में कौन से दो थे? Slate and chalk. Slate are soft rocks, dark in color, and they are used in making blackboards and roofs of houses. Chalk is soft and white in color, and it's used to make cement, and cement is used to make buildings. And I have given this questions in homework. I hope you all have done. If not, then your teacher is revising it. Pay attention and fill the blanks with correct words. First, dash is used to make statues. The option is granite and slate. Just now we revised, right? Slate is used to make blackboards and roofs of houses. Slate ek soft rock hai. So the answer will be granite. Underline granite and write granite over here on the first blank. Second one, the Taj Mahal is built of white dash, marble or sandstone. Taj Mahal
in Agra is made of white marble. Yes. The third one, sandstone, is an example of dash rock. Hard rock. Very good. Sandstone se kya bana hai? Which monument? Red Fort in Delhi. Yes. Slate is used in making, used for making blackboards. Just now we learned. Fifth one, cement is made from dash, marble or chalk. Chalk. Very good. So we have done the things we already done in the previous videos, but now we are going to do today's topic, that is minerals, on page number 97. Minerals. Okay, should I give an example? Chocolate cookies as rocks. यानी जो चॉकलेट कुकीज होती है ना, उसे आप अभी एग्जाम्पल के लिए इमेजिन इट इज अ रॉक, यानी वो एक पत्थर है, ऐसा इमेजिन कीजिए. व्हाट इट इज मेड ऑफ, यानी वो कुकी किससे बनी है. फ्लोर, बटर, शुगर एंड चॉकलेट, इन चार चीज़ों से. तो वो चार चीज़ें क्या है? इन एग्जाम्पल इट इज मिनरल्स, यानी जो रॉक है वो कुकीज है. फॉर एग्जाम्पल द रॉक्स आर कुकीज एंड द मिनरल्स आर बटर, शुगर, फ्लोर एंड चॉकलेट, यानी इन चीज़ों से बना हुआ है. द सेम थिंग, रॉक्स आर द लार्ज पीसीस दैट मेकअप द सर्फेस ऑफ अर्थ. और मिनरल्स क्या है? मिनरल्स आर सॉलिड सब्सटेंस दैट आर प्रेजेंट नेचुरली इन रॉक्स, यानी कि जो रॉक्स के अंदर नेचुरली प्रेजेंट होते हैं उनसे रॉक्स बनते हैं. रॉक्स आर मेड ऑफ वन और मोर मिनरल्स. ठीक है, अब समझ में आया. फॉर बाय द एग्जाम्पल आई गेव कि चॉकलेट कुकी एज अ रॉक, यानी यू हैव टू इमेजिन कि चॉकलेट कुकी जो है वो रॉक है, वो पत्थर है, और उसमें कौन कौन सी सामग्री और कौन कौन सी चीज़ें है. तो क्या है? एक तो आटा है, बटर है, शुगर चीनी है एंड चॉकलेट, ये चार चीज़ें हैं. तो वो क्या हुई? वो है मिनरल्स. वो सब मिलाएंगे, देन विल बेक इट, तो बनेगी कुकीज. सेम मिनरल्स, बाय फॉर्मिंग वन और मोर मिनरल्स रॉक्स आर मेड. अब समझ में आया? वेरी गुड. सो विल गो थ्रू द टॉपिक. मिनरल्स आर सॉलिड सब्सटेंस. मिनरल्स आर सॉलिड सब्सटेंस दैट आर प्रेजेंट नेचुरली इन द रॉक्स, यानी मिनरल्स जो है वो रॉक्स में नेचुरली प्रेजेंट होते ही है. ठीक है. टेल्क, ग्रेफाइट, चाइना क्ले, क्वार्ट्ज, सिलिका, सिलिका सैंड एंड जेमस्टोन्स आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ मिनरल्स फाउंड इन रॉक, यानी कि वो सारे जो मिनरल्स हैं वो रॉक्स में प्रेजेंट होते हैं. दे आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ मिनरल्स. विच आर दे? टेल्क, ग्रेफाइट, चाइना क्ले, क्वार्ट्ज, सिलिका सैंड एंड जेमस्टोन्स आर द मिनरल्स फाउंड इन रॉक्स. अगेन मिनरल्स आर सॉलिड सब्सटेंस दैट आर प्रेजेंट नेचुरली इन द रॉक्स. फॉर एग्जाम्पल टेल्क, ग्रेफाइट, चाइना क्ले, क्वार्ट्ज, सिलिका सैंड, जेमस्टोन्स एक्सेट्रा. ओके, सो वी विल मूव थ्रू वन ऑफ ईच मिनरल्स. द फर्स्ट वन इज टेल्क.
talc is the softest known mineral and is used for making talcum powder. Talc is a mineral that is softest known mineral. यानी talc एकदम softest mineral है और which is used to make talcum powder. Used for making talcum powder. Now talcum powder is the powder which we use after bath to sprinkle it on our body. यानी हम जो powder use करते हैं ना in our day to day life, that is talcum powder which is made of talc. Now the second one is graphite. Graphite is soft and grey. यानी graphite जो है वो कैसा होता है? Soft और grey होता है. The lead of a pencil is made from graphite. The lead of pencil. Can you see the lead? The lead of pencil is made from graphite. Have you ever wondered कि pencil की lead graphite से बनती है? Okay. Graphite is soft and grey. वो कैसा mineral है? Soft और grey mineral है. The lead of pencil is made from graphite. Now before moving into the topic kaolinite, we will get it right. In the box, get it right. Most rocks are made of different minerals, but some rocks contain just one mineral. यानी कई कई जो rocks होते हैं, कई कई जो पत्थर होते हैं, वो कई सारे अलग अलग minerals से बने होते हैं. पर कोई कोई जो रॉक्स होते हैं वो सिर्फ एक ही मिनरल से बने होते हैं. ठीक है, इट इज़ नॉट मैंडेटरी, यानी ये कंपलसरी नहीं होता कि एक रॉक में कई सारे मिनरल्स होंगे ही, बट सम रॉक्स आर मेड ऑफ जस्ट वन मिनरल. रॉक्स आर मेड ऑफ वन और मोर मिनरल्स, यानी एक मिनरल से या फिर एक से ज़्यादा. कैलनाइट is found in a type of clay called China clay or kaolin. China clay is used to make porcelain and china items like vases. It is also used in the process of making paper. Yani jo kaolinite hai wo ek china clay hai that is used in making पोर्शलिन. यानी एक सिरामिक मटेरियल होता है वो, जो क्ले टाइप के मटेरियल को हीट करके एक हाई टेम्परेचर पे उसको शेप्स, मतलब इट लुक्स लाइक दिस द थिंग्स यू कैन फाइंड इट इन योर किचन ऑल्सो. उसमें से डिशेस बनते हैं, बाउल होते हैं कैलोनाइट के फ्रॉम दिस पोर्शन. एंड चाइना आइटम्स लाइक वासेस, यानी उसके वासेस भी होते हैं. हैव यू सीन दिस काइंड ऑफ पॉट? इट सीम्स लाइक ग्लास पॉट बट इट इज़ नॉट मेड ऑफ ग्लास. दिस इज ऑफ कैलोनाइट क्ले. इट इज ऑल्सो कॉल्ड चाइना क्ले. इट इज यूज टू मेक पोर्शलिन. अंडरलाइन दिस. आई गेस आई हैव नॉट गिवन दिस इन योर हार्ड बोर्ड और न्यू वर्ड्स. अंडरलाइन दिस. पोर्शलिन यानी सिरामिक मटेरियल टाइप होता है जो क्ले टाइप मटेरियल को हीट करके हाई टेम्परेचर पे उसे मोल्ड दिया जाता है और ऐसे टाइप के फैंसी यूटेंसिल्स या तो फिर वासेस बनाते हैं. इट इज़ ऑल्सो यूज्ड इन मेकिंग द प्रोसेस ऑफ पेपर. यानी पेपर बनाने के प्रोसेस में भी यूज़ किया जाता है क्या? चाइना क्ले और कैलोनाइट. Now quartz is used in making of watches and
कैलकुलेटर, यानी जो क्वार्ट्ज है वो ऐसा मिनरल है जो वॉचेस और कैलकुलेटर बनाने में यूजफुल है. सिलिका, सिलिका इज यूज्ड इन मेकिंग ग्लासेस, यानी सिलिका जो है वो कैसा मिनरल है, उसे क्या बनता है, ग्लासेस. ग्लास इज यूज्ड टू मेक मैनी यूजफुल थिंग्स सच एज विंडो पेंस, मिरर्स, क्रॉकरी एंड टेबल टॉप्स. यानी कि विंडो पेंस, यानी कि जो कांच की बारियां होती है वो, मिरर्स, आईने, क्रॉकरी यानी कि कांच के बर्तन एंड टेबल टॉप्स यानी कई कई टेबल पे ग्लासेस होते हैं. हैव यू वॉश्ड इट? डाइनिंग टेबल्स और एनी काइंड ऑफ टेबल्स दैट हैव टॉप ऑफ ग्लास. सिलिका इज द मिनरल यूज टू मेक ग्लासेस. ग्लासेस आर यूज टू मेक विंडो पेंस, मिरर्स, क्रॉकरी एंड टेबल टॉप्स. आर दोस मिनरल्स क्लियर? पहले हमने क्या पढ़ा, टेल्क. वी लर्नड टेल्क. टेल्क इज द सॉफ्टेस्ट मिनरल एंड इज यूज टू मेक टेल्कम पाउडर. विच पाउडर? टेल्कम पाउडर, पाउडर विच वी यूज टू स्प्रिंकल ऑन अवर बॉडी. ग्रेफाइट, ग्रेफाइट इज सॉफ्ट एंड ग्रे. इट इज यूज टू मेक पेंसिल लीड. कैलोनाइट इज अ टाइप ऑफ क्ले जो कि चाइना क्ले के नाम से भी जाना जाता है. चाइना क्ले इज यूज टू मेक पोर्सिलिन, यानी कि कांच के, मतलब जो सिरामिक मटेरियल है वो बनता है. दैट इज अ टाइप ऑफ सिरामिक मटेरियल. और उसे कैसे बनाया जाता है, बाई हीटिंग द क्ले एट हाई टेम्परेचर. यानी ये क्ले के टाइप का मटेरियल होता है जिसे हाई टेम्परेचर पे हीट किया जाता है और फिर इसे मोल्ड किया जाता है. सच टाइप ऑफ यूटेंसिल्स. चाइना आइटम्स लाइक वासेस, और वासेस बनाने में भी यूजफुल है. इट इज़ ऑल्सो यूज इन द प्रोसेस ऑफ मेकिंग पेपर, यानी पेपर बनाने के प्रोसेस में भी कैलोनाइट यूज होता है. क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज इज यूज इन मेकिंग वॉचेज एंड कैलकुलेटर्स. यानी क्वार्ट्ज जो है वो ऐसा मिनरल है जो वॉचेस एंड कैलकुलेटर्स बनाने में यूजफुल है. सिलिका इज यूज इन मेकिंग ग्लासेस. ग्लासेस जो होते हैं वो क्या क्या बनाने में हेल्पफुल है, विंडो पेंस, मिरर्स, क्रॉकरी एंड टेबल टॉप्स. ओके, हैव यू गॉट इट? सो नाउ वी विल मूव टू पेज नंबर 98. सो नाउ ऑन पेज नंबर 98 वी आर गोइंग टू डू जेमस्टोन्स. जेमस्टोन्स आर मिनरल्स दैट आर रेयर एंड ब्यूटीफुल. रेयर माने जो आसानी से नहीं मिले, मतलब कम नंबर्स में हो. दैट आर नॉट फाउंड इन लार्ज नंबर. रेयर माने दैट इज नॉट फाउंड ऑफन, यानी कि दे आर स्मॉल इन नंबर्स. दे आर फाउंड स्मॉल इन नंबर एंड ब्यूटीफुल यानी खूबसूरत. दे आर ऑफ डिफरेंट कलर्स एंड मे बी कट एंड पॉलिश्ड टू मेक देम स्पार्कल. जेमस्टोन जो है वो ऐसा मिनरल है जो रेयर एंड ब्यूटीफुल है. दे आर रेयर एंड ब्यूटीफुल. दे आर ऑफ डिफरेंट कलर्स, यानी कि वो अलग अलग कलर्स के होते हैं. एंड मे बी कट एंड पॉलिश्ड टू मेक देम स्पार्कल, यानी उसे कट किया जाता है और पॉलिश किया जाता है
to make them sparkle. They are used in making jewelry and other decorative items. यानी ये जो gemstones है उसे ज्वेलरी बनती है और अलग अलग डेकोरेटिव आइटम्स भी. एग्जाम्पल्स ऑफ gemstones आर रूबी, रूबी, एमरल्ड, सफायर एंड डायमंड. आई रिपीट, रूबी, एमरल्ड, सफायर एंड डायमंड. जो gemstone है वो रेयर और ब्यूटीफुल है. दे आर इन डिफरेंट कलर, कट टू पॉलिश एंड मेक देम स्पार्कल. यानी कि उसे कट किया जाता है अलग अलग शेप्स में एंड दे आर पॉलिश टू मेक स्पार्कल. और gemstone से क्या क्या बनता है? ज्वेलरी एंड डेकोरेटिव आइटम्स. एग्जाम्पल ऑफ gemstones आर रूबी, एमरल्ड, सफायर एंड डायमंड. मेक श्योर यू जस्ट डोंट मेक मिस्टेक इन इन स्पेलिंग्स लाइक सफायर, एमरल्ड. ओके, नाउ द फैक्ट स्टोर. डायमंड इज सो हार्ड दैट इट कैन बी कट एंड पॉलिश्ड ओनली बाय अनदर डायमंड. यानी कि जो डायमंड्स हैं वो एकदम हार्ड मटेरियल, वो एकदम हार्ड जेमस्टोन है कि उसे कट किया जाता है और पॉलिश किया जाता है बाय अनदर डायमंड. एक और डायमंड से उसे पॉलिश भी किया जाता है और कट भी किया जाता है. सो दे आर सो हार्ड. डायमंड जो होते हैं दे आर सो हार्ड एंड शार्प. ओके, नाउ वी विल लर्न डायमंड्स. डायमंड इज द हार्डेस्ट नॉन मिनरल. डायमंड इज द हार्डेस्ट नॉन मिनरल. तो सॉफ्टेस्ट नॉन मिनरल कौन सा है? द सॉफ्टेस्ट नॉन मिनरल याद करो, टेल्क. वेरी गुड, टेल्क इज द सॉफ्टेस्ट नॉन मिनरल और डायमंड is the hardest non-mineral. It is used in making jewelry. Diamonds जो है, these are the diamonds. Diamonds जो है वो jewelry बनाने में useful है. Diamond ring, diamond necklace, diamond bracelets, ठीक है? It is used in making jewelry. Because it is so hard, यानी कि वो एकदम hard है, some types of diamonds are used for cutting rocks and other hard materials. क्योंकि diamond जो है वो एकदम hard material है, वो एकदम hard mineral है. कई अलग अलग diamonds जो है वो rocks को cut करने के लिए और अलग अलग material, hard material को cut करने के लिए डायमंड्स यूज किए जाते हैं. डायमंड्स आर यूज फॉर कटिंग रॉक्स एंड अदर हार्ड मटीरियल्स. यानी डायमंड इतने शार्प और हार्ड होते हैं दैट दे आर यूज फॉर कटिंग रॉक्स. यानी अलग अलग रॉक्स को कट करने में यूजफुल होते हैं एंड अदर हार्ड मटीरियल. डन? ओके, शुड आई रिपीट? Gemstone are mineral found rare and beautiful. यानी कम नंबर में पाए जाते हैं gemstones. They are different in color, may be cut and polished to make them sparkle. यानी उसे कट किया जाता है और पॉलिश किया जाता है to make them shiny and sparkle. मतलब एकदम चमकीला. They are used in making jewelry and other decorative items. यानी gemstones जो है वो jewelry में और other decorative items में use किए जाते हैं. Example of gemstones: ruby, emerald, sapphire and
diamond. Now, diamond is the hardest known mineral. The softest known mineral was talc. Yes, it is used in making jewelry. Diamonds जो है वो jewelry बनाने में useful है. Because it is so hard, यानी कि diamonds जो एक hard material है, इसी वजह से वो cut किए जाते हैं. Is used for cutting rocks. Is used for cutting rocks. यानी कि वो diamonds जो हैं वो hard है, इसीलिए वो rocks को cut करने के लिए और अदर हार्ड मटेरियल को कट करने के लिए यूजफुल है. क्यों? क्योंकि वो एकदम हार्ड और शार्प है. क्या है? हार्ड और शार्प. बिकॉज इट इज सो हार्ड, यानी कि क्योंकि वो डायमंड जो है वो एकदम हार्ड है, सो सम टाइप्स ऑफ डायमंड्स, यानी कोई प्रकार के डायमंड्स जो है, कोई प्रकार के डायमंड्स जो है वो रॉक्स को कट करने के लिए और अदर हार्ड मटेरियल को कट करने के लिए यूजफुल है. फॉर कटिंग रॉक्स एंड अदर हार्ड मटेरियल. डायमंड इतना हार्ड और शार्प है कि वो दूसरे अलग अलग रॉक्स और मटेरियल को कट करने के लिए यूजफुल है. डायमंड इज हार्डेस्ट नोन मिनरल. हियर वी कंप्लीट टुडेज टॉपिक. सो आज हमने क्या पढ़ा? मिनरल्स. मिनरल्स क्या है? एक नेचुरल सॉलिड सब्सटेंस जो रॉक्स में नेचुरली प्रेजेंट होते हैं. कितने मिनरल्स हमने स्टडी किए आज? टेल्क, ग्रेफाइट, कियोलनाइट, क्वार्ट्ज, सिलिका एंड जेमस्टोन्स. वेरी गुड. एंड आई होप यू ऑल रिवाइज इट, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो नेम्स में और उनके यूजेस में. ठीक है, ये लास्ट टॉपिक है हमारे आज का. दिस इज द क्वेश्चंस. गिव वन वर्ड फॉर द फॉलोइंग ऑन पेज नंबर 98. तो आप लोग मुझे आंसर दोगे? ओके. द फर्स्ट वन इज द रॉक दैट द रेड फोर्ट इज मेड ऑफ. आई गेस मार्बल आता है नहीं? अरे रे, मैं गलत हूँ. तो क्या आता है? सैंडस्टोन. वेरी गुड. रेड फोर्ट इन दिल्ली इज मेड ऑफ सैंडस्टोन. सो राइट सैंडस्टोन ओवर हियर. सैंडस्टोन इज used in making red fort at Delhi. Second one, a soft rock used for making cement. Soft rock, graphite, no. Granite, no. Graphite तो mineral है, granite तो hard rock है. Marble, नो, वो भी हार्ड रॉक है. सैंडस्टोन, नो, वो भी हार्ड रॉक है. स्लेट, नो नो, स्लेट इज यूज्ड इन मेकिंग ब्लैक बोर्ड्स एंड रूफ ऑफ हाउसेस. तो बच्चा क्या? चॉक. सॉफ्ट रॉक यूज्ड फॉर मेकिंग सीमेंट एंड सीमेंट इज यूज्ड फॉर मेकिंग बिल्डिंग्स. द आंसर इज चॉक. CHALK, chalk. The third one, talcum powder is made from this mineral. Talcum powder. What is the answer? Talc. Very good. TALC, talc. Fourth one, a mineral used in watches. Mineral used in watches. Gemstone? No. Graphite? No.
देन कौन सा ऐसा मिनरल है जो वॉचेस बनाने में यूजफुल है? क्वार्ट्ज. वेरी गुड, क्वार्ट्ज. क्यू यू ए आर टी जेड, क्वार्ट्ज. क्यू यू ए आर टी जेड, क्वार्ट्ज. नाउ द लास्ट क्वेश्चन एंड फिफ्थ. ग्लास इज मेड फ्रॉम दिस मिनरल. ये मिनरल से ग्लास बनता है. विच इज दैट? सिलिका. वेरी गुड. एस आई एल आई सी ए, सिलिका. आई रिपीट द आंसर्स. फर्स्ट वन, द रॉक दैट द रेड फोर्ट इज मेड ऑफ, सैंडस्टोन. सेकेंड वन, अ सॉफ्ट रॉक यूज फॉर मेकिंग सीमेंट, चॉक. थर्ड वन, टेलकम पाउडर इज मेड फ्रॉम दिस मिनरल. टेलकम पाउडर इज मेड फ्रॉम दिस मिनरल, टेल्क. फोर्थ वन, अ मिनरल यूज इन वॉचेस, क्वार्ट्ज. फिफ्थ वन, ग्लासेस मेड फ्रॉम दिस मिनरल, सिलिका. डन. तो आज का टॉपिक था मिनरल्स. रिवाइज इट. और यहाँ हमारा चैप्टर ख़त्म होता है. द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस चैप्टर इज ओवर. हम रिवाइज करते रहेंगे ताकि यू डोंट फाइंड डिफिकल्टी इन हार्ड रॉक्स, सॉफ्ट रॉक्स एंड मिनरल्स. कल हम क्या करेंगे? की टर्म्स, माइंड मैप और रीकैप. एंड वी विल डू टेक्सचुअल एक्सरसाइज सेक्शन वन. ठीक है? सो बी रेडी फॉर टुमोरोज क्लासेस. टुडे बाय बाय एंड टेक केयर. रिवाइज द वर्ड्स एंड the uses of minerals which we have done today.